sound of CH words. Chin, child, chair, cheese, chat, chase, cherry, chest, chess, chick, chop, rich, beach, hitch, ditch, witch, peach, teach, lunch, punch, bunch, batch, मैच। इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य जानकारी के साथ। तब तक के लिए हमारे चैनल अपनी पाठशाला को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।